Yes, students, in our previous lecture, we finished our two chapters of Swami and Friends. Now, today we shall start our third chapter, Swami's Grandmother. See there, in the ill-ventilated dark passage, ill-ventilated means without air and sunlight, a dark passage between the front hall and the dining room, Swaminathan's grandmother lived with all her belongings. In her belongings, what was there? There was an elaborated bed, means a very large bed made of five carpets. Means there were five carpets, three bed sheets and five pillows. A square box was also there of jute fiber and a small wooden box which contained copper coins, cardamoms, cloves and areca nuts. Areca nuts means betel nuts. Which we use for chewing or in betels. Okay, that is areca nut, betel nut. After the night meal, Swaminathan was lying on the lap of his grandmother and he was feeling very comfortable and cozy there. Suddenly, he cried very happily to tell something to his grandmother. He told her, what a great fellow Rajam is. Means he wanted to tell his grandmother about Rajam. He told her the story of Rajam and Mani's enmity and after their friendship also. He said to his grandmother that friend Rajam had a real police dress because he was very impressed with Rajam and his outfit also. Grandmother was taking interest in his talkings. He told her that his father, Rajam's father, was policeman here. Grandmother was very impressed and she started recounting her own old days when her husband, means Swaminathan's grandfather, was a powerful sub-magistrate, and in his office the police force trembled before him and the dacoits used to flee when they heard the name of his grandfather. Means his grandfather was very powerful as per grandmother's saying. Swaminathan was not taking interest in his grandmother's telling of his grandfather. He was waiting impatiently when she would finish her story about his grandfather. But she went on saying about her own old days, incidents in the past of her days. He was getting very bored. Now, he couldn't keep calm and he told her that he wanted to tell her about Rajam. He wanted to know if she knew how many marks did Rajam get in arithmetic. Ask granny, he would get all the marks. He said no, he would get marks, 90 marks out of 100. Yes, now in Hindi. बेटा स्वामी की जो grandmother थी वह एक ill ventilated dark passage में, मतलब एक ऐसा passage, गलियारा सा था जहाँ पर सूर्य प्रकाश और हवा ज़्यादा नहीं आती थे. वो जो passage था वो front hall और dining room के बीच का passage था और वहाँ पर ग्रैंडमदर अपनी सभी बिलोंगिंग्स के साथ रहती थी. अब बिलोंगिंग्स में उसके पास एक बहुत बड़ा सा बेड था जिस पर पांच कारपेट, बेडशीट्स, पिलोस यानी तकिया और एक स्क्वायर बॉक्स था, जैसे कि हम लोग देखते हैं दादी नानियों के पास होता है, जूट का बना हुआ था. और एक छोटा सा लकड़ी का भी बॉक्स था जिसमें कुछ कॉपर कॉइन्स रखा करती थी. वो लौंग, इलायची और सुपारी रहती थी. अब नाइट मील के बाद, रात के खाने के बाद, स्वामीनाथन अपनी दादी की गोदी में लेटा हुआ था और वहाँ सब उसकी जो सौंफ सुपारी
जो भी थी वहाँ पर सुपारी और लौंग इलायची, उसकी भीने भीने खुशबू आ रही थी और वो बहुत वहाँ अपनी दादी के पास कंफर्टेबल फील कर रहा था। वो अचानक से खुशी से बोल पड़ता है कि आपको पता है दादी राजम कौन है? अब चूंकि स्वामी राजम से बहुत इम्प्रेस था तो वो अपनी दादी से सब चीज़ शेयर करना चाहता था। वो बताता है कि किस तरह से राजम और मनी के दुश्मनी थी और बाद में वो कैसे फ्रेंडशिप में बदली, और ये भी बताता है कि राजम के पास वाकई में सच्ची का पोलिस ड्रेस है। दादी भी उसकी बातों में, जैसे होता है दादी अपने नाती पोतों की बातों में इंटरेस्ट लेती हैं, वैसी वो दादी उनकी उसकी बातों में इंटरेस्ट ले रही थी। वो बताता है अपनी दादी को कि उसके पिता पुलिस सुपरिंटेंडेंट हैं, एसपी हैं, और यहाँ पर हर पुलिसमैन के वो मास्टर हैं। दादी को भी अपना ज़माना याद आ जाता है जब उसके दादाजी भी एक पावरफुल सब मजिस्ट्रेट हुआ करते थे और जिनके नाम से पुलिस फोर्स पूरी थरथराती थी और यहाँ तक कि डाकू भी उनका नाम सुनकर भाग जाते थे, भाग लिया करते थे। अब होता यह है कि बच्चे जब अपनी बताने लगते हैं और हम बीच बीच में अपनी शुरू करते हैं तो बच्चे बोर होने लगते हैं, वैसे ही स्वामीनाथन के साथ हुआ। वो चाह रहा था कि दादी अपनी स्टोरी जल्दी से बंद करे और उसकी स्टोरी जो राजम की वो बता रहा था वो सुने, लेकिन यहाँ दादी तो जो कंटिन्यूसली बोलती गई तो वो चुप ही नहीं हो रही थी। लास्ट में उसने आखिर में अधीरता से इम्पेशेंटली अनग्रेशियसली बोलता है कि दादी अब बस भी करो, अब मैं आपको राजम के बारे में बताऊं क्या? वो पता है आपको राजम अरिथमेटिक में कितने मार्क्स लाता है? दादी बोलती पूरे आते होंगे। तो वो बोलता है नहीं दादी पूरे नहीं आते थे, 90 आते थे, 100 में से 90 आते थे। अब यहाँ पर इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट पैरा। गुड बट यू मस्ट ऑल्सो ट्राई एंड गेट मार्क्स लाइक हिम। वैन ग्रैंड मदर ही हर्ड अबाउट द मार्क्स ऑफ राजम, शी एडवाइज स्वामी ऑल्सो दैट ही मस्ट ऑल्सो ट्राई एंड गेट मार्क्स लाइक हिम। शी अगेन रिकाउंटेड हर ओन डेज एंड शी टॉक्ड अबाउट हिज ग्रैंड फादर। She told him when he answered a question, when grandfather, his grandfather answered a question, he did it in a tenth of the time that others took to do it. And then his answers would be so powerful that his teachers would give him 200 marks sometimes. This is not very funny. Who would give 200 marks sometimes? But it is a funny thing. She told Swami when he passed. He means his grandfather passed FA. He got such a big medal, and with that medal, she wore that pendant for many years. And she told him when she removed that pendant, that medal she used to wear it as a pendant. Isn't it funny? Yes, but she did it. And when she removed it, she got a little bit confused when she removed it. Sometimes she said when his aunt born, Swami's aunt born. Sometimes she says when his father born, she removed that pendant. Generally it happens in old age, we get confused, a little confused. So she continued talking, she asked Swami, where is that medal now? You know, she said that she gave it to his aunt and she melted it and made 4 bangles out of it. Who? Swami's aunt. Swaminathan again got bored and he told her, you go on bothering about old unnecessary stories. Means he told his granny that she went on bothering about old unnecessary stories as he was not interested in her stories. Grandma did not mind it. She said, yes dear, yes. He continued saying, Swami, when Rajam was a small boy, he killed a tiger. He told his grandmother.
his grandmother got very surprised, very happy and praised Rajam that he was a very brave little boy. Swaminathan started the story of Rajam's bravery, that Rajam's father was camping in a forest. He had his son with him. His son means Rajam with him. Then two tigers came upon them suddenly. One tiger knocked down the father from behind and the other started chasing Rajam. Rajam took shelter behind a bush and shot it dead with his gun. Now the Swaminathan asked Granny if she was asleep. Granny told him that no, she was listening. Then Swaminathan started asking question with his grandmother to make sure if she was listening to him or not properly. And when he came to know that his grandmother was not paying proper attention on his saying, he became indignant, means he became annoyed. And then Granny pleased him by saying that she was listening to him, and Rajam was a very lovely little boy. Though she had never seen Rajam, Swaminathan was pleased on hearing this. And then Granny started telling him the story of Harishchandra, Raja Harishchandra, and Swaminathan felt asleep. Swaminathan fell asleep without listening the whole story. Yes, now in Hindi. बेटा यहाँ पर स्वामीनाथन की जो grandmother हैं, जब उन्हें पता चलता है कि राजम को कितने मार्क्स मिला करते थे, तो फिर से वो अपने ज़माने में पहुँच जाती, दादाजी के ज़माने में, और बोलती हैं कि उनके दादाजी भी बहुत ज़्यादा होशियार थे, बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट थे, और जब उनको कोई क्वेश्चन पूछा जाता तो जितना टाइम दूसरों को लगता उसके दसवें हिस्से में वो इतने जल्दी आंसर दे दिया करते थे. और कभी कभी तो उनके आंसर्स इतने पावरफुल होते थे कि उनको टीचर्स कभी कभी 200 मार्क्स भी दे देते थे आउट ऑफ 100. अब थोड़ा फनी चीज़ है ये, लेकिन अब पुराने ज़माने में दादी की बातें बहुत बड़ी बात थी. उनके दादाजी काफ़ी होशियार थे. उनके हिसाब से वो ये भी बताती कि जब उन्होंने FA पास किया था तो उनको इतना बड़ा मेडल मिला था कि वो उसको पेंडेंट के रूप में कई साल तक पहनती रही थी. और जब शायद उनकी बुआ या पिताजी का जन्म हुआ तब उन्होंने वो पेंडेंट को निकाल दिया था, हटा दिया था, और उसके बाद वो मेडल को, जो पेंडेंट के रूप में पहनती थी, वो मेडल को उन्होंने अपनी बेटी को, मतलब इनकी बुआ को, स्वामी की बुआ को दे दिया था. और फिर वो बाद में स्वामी की बुआ ने उसे पिघला कर उसके 4 बैंगल्स बना ली थी. और दादी को ये बात पसंद भी नहीं आती कि इतना अच्छा ठोस पेंडेंट था और उसकी उन्होंने इतनी पतली पतली चूड़ियाँ बनवा ली, तो वो नाराज़ भी होती हैं बताते बताते. अब ये सुनना किस बच्चे को पसंद होगा ये सब बातें, है ना. तो वो यहाँ स्वामीनाथन भी बोर होने लगता है और बोलता है कि अपनी फालतू की कहानियाँ बताना बंद करो, और क्या राजम के बारे में सुनोगी? तो फिर वो बोलती है हाँ बताओ बताओ राजम के बारे में. तो राजम के बारे में वो उसकी स्टोरी बताता है कि किस तरह से राजम एक ब्रेव लड़का था और उसने एक शेर को मार दिया था, टाइगर को. तो यहाँ पर ग्रैनी ये सुन के थोड़ा सरप्राइज हो जाती हैं, बोलती हैं वाकई में बड़ा बहादुर बच्चा है वो. तो स्वामी और अब ये सुनता है तो स्वामी और उत्साह से उसको राजम की, दादी माँ को राजम की कहानी बताने लगता है कि राजम के पिता जंगल में कैंपिंग के लिए गए हुए थे, जहाँ वो राजम को अपने साथ लेकर गए थे. अचानक से 2 शेरों ने उन पर आक्रमण कर दिया. एक शेर ने तो पिताजी के ऊपर पीछे से आक्रमण कर दिया और एक शेर राजम के पीछे भागने लगा. राजम उससे बचकर एक झाड़ी के पीछे छुप जाता है और उसको उस गन से वो शेर को मार गिराता है, ऐसा वो बता रहा है अपनी दादी को. तो अब बीच में पूछते भी जाता है कि दादी आप सो तो नहीं गई? दादी बच्चों के मन रखने के लिए बोलना पड़ता है नहीं नहीं मैं सुन रही हूँ, सोई नहीं हूँ. तो वो पूछता है अच्छा कौन सा
टाइगर, कितने टाइगर आए थे ये बताओ। तो अब दादी बोलती है कि दो टाइगर्स राजम पे आक्रमण करने आए थे। स्वामीनाथन को थोड़ा गुस्सा आ जाता है कि दादी माँ उसकी बात ध्यान से नहीं सुन रही थी, और वो चिढ़कर कुछ बोल भी देता है दादी को। तो दादी बोलती है कि नहीं, राजम बोलता है कि तुम राजम से नफरत करती हो इसलिए तुम राजम की बात नहीं सुन रही हो, बच्चों की बातें होती हैं ये। दादी बोलती है नहीं, वो तो बहुत अच्छा बच्चा है, मैं क्यों ऐसा करूंगी। जबकि दादी ने उसको देखा नहीं, पर स्वामी का मन रखने के लिए उन्होंने उसका ऐसा बोल दिया। फिर धीरे से इसकी स्टोरी ख़त्म होती है, दादी उसको हरिश्चंद्र की कहानी सुनाने लगती है, और वो कहानी सुनते सुनते वो बच्चा स्वामीनाथन सो जाता है, पूरी भी कहानी नहीं सुन पाता है, नींद आ जाती है उसको। यस, नेक्स्ट पैरा फ्रॉम सैटरडे आफ्टरनून। नाउ हियर द सीन चेंजेस। सैटरडे आफ्टरनून, सिंस सैटरडे एंड संडे केम सो रेयरली टू स्वामीनाथन, इट सीम्ड एब्सर्ड टू वेस्ट देम एट होम गॉसिपिंग विद ग्रैनी एंड मदर और डूइंग सम्स। ऑन सैटरडे एंड संडे ही वॉन्टेड टू प्ले ओनली, ही डिड नॉट वॉन्ट टू टॉक टू हिज ग्रैनी और मदर और डूइंग हिज होमवर्क। इट वॉज हिज फादर्स डेफिनेट ऑर्डर्स दैट स्वामीनाथन शुड नॉट स्टार्ट वॉन्डरिंग लोफिंग इन द आफ्टरनून एंड दैट ही शुड स्टे एट होम एंड डू द स्कूल वर्क, बट ही सेल्डम ओबेड हिज फादर्स ऑर्डर। स्वामीनाथन वॉज सिटिंग इम्पेशेंटली इन हिज स्टडी, मीन्स वॉट वॉज हिज स्टडी, हिज टेबल, ट्राइंग टू अंडरस्टैंड द मीनिंग आउट ऑफ अ पोएम इन द इंग्लिश रीडर। हिज फादर वॉज स्टैंडिंग बिफोर द मिरर, ही वॉज गेटिंग रेडी टू गो टू कोर्ट। स्वामीनाथन सॉ दैट हिज फादर लेफ्ट टू वियर ओनली वॉच, ही फेल्ट वेरी ग्लैड बिकॉज दिस वॉज द लास्ट आइटम एंड आफ्टर दैट हिज फादर वुड लीव फॉर द कोर्ट। देन सडनली मदर केम इन विद अ टम्बलर ऑफ वाटर, विद अ पॉट ऑफ वाटर इन वन हैंड एंड प्लेट ऑफ बिटर लीव्स एंड नट्स इन द अदर। फादर टुक द वाटर एंड ही टुक द बिटर लीव्स ऑल्सो, एरेका नट्स, एंड ही च्यूड दैट बिटर लीव्स। ही वॉज अबाउट टू गो, सडनली हिज मदर कॉल्ड हिज फादर एंड वॉन्टेड सम चेंज टू गिव इट टू द टेलर, शी वॉन्टेड चेंज फॉर द टेलर। हिज फादर इरिटेटिंगली गेव हर सम चेंज एंड देन ही टूक अ हैवी पिंच ऑफ स्नफ एंड वाइपिंग हिज नोज विद हिज करचिफ ही वॉकड आउट। स्वामीनाथन फेल्ट वेरी रिलीव्ड। नाउ फादर ऑर्डर्ड फ्रॉम द आउटसाइड टू बोल्ट द डोर एंड स्वामीनाथन हर्ड द क्लिकिंग ऑफ द बोल्ट्स एंड देन ही वॉच्ड फ्रॉम द विंडो वेदर हिज फादर हैड गॉन और नॉट। Now his mother was in the kitchen giving instruction to the cook about the afternoon coffee. Granny was sitting up in her bed and when he saw Swaminathan, he cried from there to call him. But Swaminathan said he couldn't go there because he had no time. Why? Because he wanted to go outside to play with his friends. Now Swaminathan was going outside. His mother asked him where he was going. So he lied that his drawing master had asked him to see him, and he wanted to go to his drawing master. But in actually, he was going to his friends. So mother did not say anything as he said that he had to meet his drawing master. Now Swaminathan ran down Grove Street where Mani lived, and he gave a whistle from the door Mani's had appeared, and he told Swaminathan that his aunt was there and he would meet him outside. Okay, yes, in Hindi, बेटा शनिवार की शाम, आप चूंकि शनिवार रविवार इतने मुश्किल से आते थे तो स्वामीनाथन के लिए ये बहुत ही फिजूल सा था
कि वो पूरा समय दादी दादी के साथ और मम्मी के साथ बात करते हुए या होमवर्क करते हुए बिता दे। उसके पिताजी उसको ये ऑर्डर देते थे, यानी ये इंस्ट्रक्शन देके जाते थे कि बाहर नहीं घूमना, घर पे रहना और होमवर्क करना, लेकिन बहुत कम ही उनके ये ऑर्डर्स माने जाते स्वामीनाथन के द्वारा। अब स्वामीनाथन बैठा हुआ था अधीरता से, इम्पेशेंटली पोएम का, इंग्लिश रीडर की पोएम का मीनिंग समझते हुए। उसके पिता मिरर के सामने तैयार होने के लिए खड़े थे, टर्बन पहन रहे थे, पगड़ी पहन रहे थे और उन्होंने सिल्क कोट पहना हुआ था, बस स्पेक्टेकल्स बचे हुए थे और एक वॉच पहनने की बाकी थी। उसके बाद फिर वो अपने काम पर, मतलब कचहरी कोर्ट जाने वाले थे। स्वामीनाथन को बहुत खुशी हुई कि चलो ये लास्ट आइटम है जो पिताजी पहनेंगे और इसके बाद वो चले जाएंगे। और जैसे ही पिताजी जाएंगे, शनिवार का दिन था, ये भाग लेगा खेलने के लिए। फिर अचानक से फिर वहाँ मम्मी आती है, मम्मी वो पानी उनके पिता जाने वाले तो पानी देने के लिए और कुछ पान और सुपारी लेकर आती हैं। पिता उनके पान ले लेते हैं, सुपारी रखते हैं और पूरे के पूरे जो हाफ अ डजन बिटल लीव्स थी, पान थे, वो पूरे खा लेते हैं। और उसके बाद वो स्नप बॉक्सेस, कुछ सिल्वर स्नप बॉक्से, कुछ नस होती है वो सूंघते हैं और बस जाने को होते हैं। उतने में ही मम्मी बोलती है कि कल दर्जी आया था, वो पैसे की डिमांड कर रहा था, कुछ पैसे पेंडिंग होंगे देने के तो मुझे कुछ चेंज दीजिए। तो यहाँ पर वो उसके पिता इरिटेट हो जाते हैं, बोलते हैं कि उसको बोलो कि कल आएगा। तो उनकी मम्मी नहीं मानती है, बोलती है नहीं वो तो मुझे अभी देने पड़ेंगे, वैसे ही मैं उसको काफ़ी दिन से टला रही हूँ, अवॉइड कर रही हूँ। अब पिताजी किसी तरह से भिनभिनाते हुए उनको पैसे देते हैं और उसके बाद बस जाने के लिए होते हैं। और जाते जाते जैसे ही वो देखते हैं कि पिताजी निकलने को हैं, यहाँ स्वामीनाथन को बहुत राहत मिलती है, क्योंकि जैसे ही उनके पिता जाएंगे उसको बाहर जाने के लिए मिलेगा। तो पिताजी बोल्ट दरवाजे को बोल्ट करने का इंस्ट्रक्शन देके निकल जाते हैं। अब ये बाहर आता है तुरंत में ही, तो ग्रैनी बाहर बैठी हुई होती है, उनकी ग्रैंड मदर, वो आवाज़ उसको बुलाती है पास में आवाज़ देकर, लेकिन वो बोलता है नहीं दादी मैं नहीं आता अभी, मेरे पास टाइम नहीं है। दादी उसको पैसों का भी प्रलोभन देती है, लेकिन उसको पैसे भी नहीं चाहिए थे, उसने इग्नोर किया और वो जाने लगा। मम्मी उसको मिलती है जब निकलता है घर से, तो मम्मी डांटती कहाँ बाहर जा रहे हो, धूप में घूमोगे और अपनी तबीयत ख़राब करोगे। तो यहाँ वो झूठ बोलता है मम्मी से कि मुझे ड्राइंग के टीचर ने बुलाया है और आपको शायद ये अच्छा लगेगा ना कि टीचर मुझे उसमें फ़ेल कर देंगे या मैं फ़ेल हो जाऊँगा ड्राइंग में। मम्मी भी कुछ नहीं बोल पाती है उनकी माँ, तो वो निकल जाता है बाहर। अब वहाँ ग्रोव स्ट्रीट में वो जाकर अबू लेन में विस्लिंग करता है घर के सामने, वो घर था मनी का, मनी दिखता है दरवाजे की झीरी में से, दरवाजे की थोड़ी सी जो जगह होती वहाँ से, और वो उसको बोलता है कि मेरी आंट है घर पे, तुम बाहर जाके वेट करो, मैं वहीं मिलता हूँ। क्योंकि बच्चे पहले के भी अपनी बुआओं से भी डरते थे, बुआ डांट देती थी कहाँ इतनी धूप में जा रहे हैं, है ना। तो यहाँ पर वो उसको निकलने के बाहर वेट करने के लिए बोलता है। देन मनी केम एंड बोथ वर गोइंग टू राजम्स हाउस, राजम्स हाउस, दे वर गोइंग टू राजम्स हाउस। स्वामीनाथन सॉ द पोलिसमैन, दे वर स्टॉप्ड बाय पोलिसमैन इन यूनिफॉर्म एंड स्वामीनाथन गॉट फ्राइटेंड, बट मनी वॉज अ वेरी ब्रेव स्टूडेंट, ब्रेव पर्सन, सो ही टोल्ड दैट पोलिसमैन दैट दे हैड कम देयर टू सी राजम, इफ ही वॉज इन द हाउस टेल हिम दैट दे वर हिज फ्रेंड्स एंड दे हैड कम। ऑन लिसनिंग दिस, ऑन हियरिंग दिस, पोलिसमैन एट वंस बिकेम एमिएबल, एमिएबल मीन्स फ्रेंडली, एंड टुक देम अलॉन्ग विद हिम टू राजम्स रूम। फॉर मनी एंड स्वामीनाथन द रूम वॉज वेरी लार्ज, देयर वर चेयर्स इन इट एंड अ वेरी गुड बिग टेबल विद राजम्स बुक अरेंज्ड नीटली ऑन इट, सो दे वर वेरी इम्प्रेस्ड। बट वॉट इम्प्रेस देम द मोस्ट वॉज अ टाइम पीस, मीन्स अ क्लॉक ऑन द टेबल। दे वर वंडरिंग दैट सच अ यंग फेलो हैड हिज ओन टाइम पीस। सो
Now, presently, Rajam entered and he let them sit down. In a few minutes, they were talking about their teachers, their schoolmates, their parents, toys, etc., etc. Rajam took them to cupboard and threw it open. He opened that cupboard for them. They beheld, means they saw that there were astounding things. Astounding means surprising things there. There were miniature trains and motors, mechanical marvels, means wonderful things. Magic lantern with slides. There was a magic lantern having slides. A good many large picture books and 100 other things. Now Mani was interested in a grim air gun that was standing in a corner, that was kept in a corner. Rajam gave them permission to take anything they wanted. In a short while, Swaminathan was playing with an engine and Mani was shooting arrow after arrow with a bow at the opposite wall. And after that, he took up the gun and he devastated the furniture around with the lead balls of that gun. Now Rajam asked, do you want to eat something? They half-heartedly said no. But in actual, they wanted to eat something because they were feeling hungry. Now Rajam ordered the cook to bring eatables for them. The cook brought a big plateful of eatables and he placed that plate on the table. Rajam felt that he must display his authority in front of his friends. Now he scolded the cook very badly. It was not necessary and it was not good at that time also, but still he scolded his old servant who was elder than him. He scolded him and that cook got irritated and he took back that big plate of eatables with him and told Rajam to take that plate from the kitchen if he wanted to. Now what to do? Swami and Mani got surprised on seeing that servant was not obeying Rajam, and Rajam told them that he came in just a minute. He went to the kitchen. After a while he returned and he was carrying a plate himself. His friends were surprised at this sign of defeat. This was the sign of defeat, as he had to bring that plate himself. Rajam had to bring that plate himself. So in their opinion, in Mani and Swami's opinion, obviously he could not control the cook. But what Rajam told them, Rajam set their minds at rest by explaining to them. What he said? He said he had to bring that plate himself. And he went in and he gave the cook such a kick for his disobedience, impertinence, that he was lying unconscious in the kitchen. That's why he had to bring that plate himself. Yes, in Hindi, बेटा यहाँ स्वामी मनी को बुलाने के लिए उसके घर पर आता है. मनी उसको बाहर वेट करने बोलता है. स्वामी थोड़ी दूर पर जाकर वेट करता है. अब ये दोनों यहाँ से कहाँ जाने वाले थे? राजम के घर उससे मिलने के लिए. जैसे ही वो राजम के घर के पास पहुँचते हैं तो अब चूँकि राजम एसपी का लड़का था तो एक पुलिसमैन वहाँ दौड़ता हुआ आता है और उनको रोकने की कोशिश करता है. स्वामीनाथन तो वैसे ही थोड़ा सा डब्बू टाइप का लड़का था, डर जाता था, लेकिन मनी डरता नहीं था किसी से. तो मनी ने अपनी पूरी हिम्मत बटोर कर उससे कहा कि यदि राजम घर पे है तो हम उससे मिलने आए हैं. उसने हमें यहाँ बुलाया. पुलिसमैन ने जैसे ही ऐसा सुना तो वो आश्चर्यजनक तरीके से उनके साथ फ्रेंडली हो गया और खुद उनको अपने साथ उसके रूम तक लेकर गया.
अब यहाँ पर मनी जब उसके रूम पर पहुँचे, मनी और स्वामी, तो उन्होंने देखा कि उसका रूम तो बहुत बड़ा था। ये बच्चे मिडिल क्लास फैमिली से थे और राजम हाई क्लास फैमिली का था क्योंकि उसके पिता एसपी थे। अब देखा कि वहाँ पर बहुत सारी चेयर्स हैं, एक बहुत बड़ा सा टेबल है जिसमें राजम की बुक बहुत व्यवस्थित तरीके से रखी हुई थी। और सबसे ज़्यादा जो चीज़ प्रभावित उनको करती है, तो वहाँ पर टेबल पे एक क्लॉक रखी हुई थी। और इन बच्चों के लिए तो ये बहुत बड़ी बात थी कि इतनी सी उम्र में एक क्लॉक का होना बहुत बड़ी बात है। अब यहाँ राजम एंटर होता है, वो बच्चे खड़े ही थे स्वामी, और वो उनको बैठने के लिए बोलता है। थोड़ी देर में तीनों बच्चे दुनिया भर की बातें कर रहे थे, कभी टीचर्स, कभी स्कूलमेट्स की, कभी पेरेंट्स की, कभी खेल के बारे में, कभी खिलौनों के बारे में। राजन उनको अपने एक कबर्ड के पास लेकर जाता है और उसको खोल देता है। उसमें उसकी काफ़ी सारी खेलने की चीज़ें रखी हुई थी, छोटी छोटी ट्रेनें, मोटर और भी कई ऐसी, जैसे जादुई लालटेन जिसमें स्लाइड्स होती हैं, बहुत बड़े बड़े चित्रों वाली बॉक्स रखी हुई थी और ऐसी सैकड़ों वस्तुएं रखी हुई थी उसके कबर्ड में। ये देख के हैरान हो जाते हैं दोनों बच्चे और वह उनको बोल देता है कि तुम जो चाहे ले सकते हो, तुम दोनों जिससे चाहे खेल सकते हो। तो मनी को वो जो एक ग्रिम सी अनअट्रैक्टिव सी जो एयर गन थी, मनी चूँकि दादा टाइप का व्यक्ति बच्चा था तो उसको यही चीज़ें पसंद आएगी, एयर गन, बोज, एरोज, ठीक है, यही सब चीज़ें। तो वो उसने वो गन को देखा, उसको बहुत अच्छी लगी थी। राजन ने उनको परमिशन दे दी कि तुमको जो चाहिए वो ले सकते हो। थोड़ी देर में स्वामीनाथन वहाँ पूरे रूम भर में छोटा इंजन चला रहा था और मनी तीर पे तीर छोड़े जा रहा था अपोजिट वॉल पे। और थोड़ी देर बाद फिर वो गन भी से खेलने लग गया और गन से खेलते खेलते वो जो उसमें छर्रे वाली गोलियां होती है उससे उसने पूरा वहाँ का जितना भी फर्नीचर था सब अस्त व्यस्त कर दिया। बच्चे ही तो ठहरे, बच्चे अपने हिसाब से खेलते हैं। राजम को फिर थोड़ी देर में ध्यान आता है, पूछता है कि तुम लोग को भूख लगी है, बड़े आधे मन से बोलते हैं कि नहीं, लेकिन वो समझ जाता है। वो बुलाता है अपने रसोइयों को और ऑर्डर देता है कि कुछ कॉफ़ी और कुछ खाने की चीज़ें लेकर आओ। कुक बहुत बड़ी प्लेट में अच्छा सारा खाने की चीज़ें लेकर आता है। राजम को ऐसा लगता है कि जो फ्रेंड्स आए इन पर अब अधिकार रौब जमाना चाहिए, तो वो बेवजह ही जो कुक आता है रसोइया उसको डांट लगाने लगता है, जबकि रसोइया उससे काफ़ी उम्र में बड़ा था, लेकिन फिर भी उसको ज़बरदस्ती ही कुछ ना कुछ तरीके से डांटता है। तो आखिर में रसोइयों को भी गुस्सा आ जाती है, वो पूरी बड़ी की बड़ी प्लेट जो इटेबल्स की थी, खाने की चीज़ों की थी, वो लेकर जाता है और वो बोलता है कि यदि आपको चाहिए हो तो आप किचन से आके ले जाओ। अब ये तो बच्चों के सामने तो कहाँ रौब झाड़ने की बात कर रहा था, सोच रहा था, और कहाँ यहाँ पर तो उसका उल्टा ही हो गया। तो अब ये उनके सामने क्या बोले, तो वो बोलता है कि मैं आता हूँ अभी थोड़ी देर में। और थोड़ी देर में वो जब वापस आता है तो हाथ में प्लेट लेके, वही वाली प्लेट लेकर आता है। अब यहाँ उसके जो फ्रेंड स्वामी और मनी को बड़ा आश्चर्य होता है कि भाई ये तो हार गया, इसका तो कहना ही इनने माना ही नहीं। शुरू में तो बड़े वो खुश हो रहे थे बच्चे कि देखो, एक आवाज़ देता तो पुलिसमैन आता है और एक आवाज़ देता तो कुक आता है, और कैसे इसका ऑर्डर फॉलो करते हैं, लेकिन यहाँ तो अब उल्टा ही हो गया। वो तो रसोइये ने ऑर्डर भी माना भी नहीं और वापस लेके चला गया और इसको खुद लेकर आना पड़ गया ये प्लेट। लेकिन यहाँ पर राजम भी बहुत होशियार बच्चा था, उसने यहाँ पर उनको सफाई दी कि अरे वो मुझे खुद ही लाना पड़ गया, इसलिए लाना पड़ गया कि मैं तो सीधे किचन में गया और मैंने वो रसोइयों को उसकी गुस्ताखी के लिए, मतलब उसके जो उसने मेरा कहना नहीं माना उसके लिए एक ऐसी किक जमाई कि वो तो बेहोश ही हो गया। तो अब क्या करता, मुझे ही ये प्लेट लेकर आनी पड़ी। और इस तरह से यहाँ पर उसने अपनी सफाई दी। तो बेटा उम्मीद है कि ये चैप्टर स्वामी एंड ग्रैंड मदर, स्वामीज ग्रैंड मदर, ये समझ में आ गया होगा आप लोगों को। अब इसके बाद जो फोर्थ चैप्टर है, ये फोर्थ चैप्टर हम व्हाट इज़ अ टेल नेक्स्ट पीरियड में, नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। ओके, थैंक यू।